खराटे आने की समस्या किसी भी व्यक्ति को हो सकती है। मेडिकल की भाषा में इसको स्नोरिंग कहते हैं। खराटे तब आते हैं जब मुंह में, जीभ और गले की मांसपेशियां गहरी नींद के दौरान रिलैक्स होने लगती हैं। कुछ लोगों में इस दौरान गले के टिश्यू रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट को डिस्टर्ब करते हैं, जिससे नाक और मुंह में कंपन होने लगती है। यही आवाज खराटे के रूप में सामने आती है। वहीं इसके अलावा स्लीप एपनिया की समस्या होने के कारण भी खराटे आते हैं। कई मामलों में गले में हुआ कोई इन्फेक्शन या टॉन्सिल भी खराटे आने का कारण बन सकता है। ऐसे में इसे इग्नोर बिल्कुल ना करें, डॉक्टर को जरूर दिखाएं।